लेबर ने कल ही आपकी साइट पर काम शुरू किया और अगले दिन ही डबल रेट की डिमांड कर। ये होता है डेली दिहाड़ी पर काम का मसला। कंस्ट्रक्शन सीजन के हिसाब से लेबर अपने डेली काम के रेट बढ़ा देते हैं और ओनर परेशान होता है कि असल में सही रेट है क्या। इसके नतीजे में आपका बजट हिल जाता है और आपका काम रुक रुक कर मुकम्मल होता है। काम शुरू करने से पहले ही कॉन्ट्रैक्टर के साथ एक डिटेल्ड एग्रीमेंट करो और उसमें रेट को फिक्स कर लो। डेली दिहाड़ी के चक्कर से बचो।